दोस्तों सब्सक्राइब करें ड्राइविंग हब चैनल को और देखें नए वीडियोस अपने मोबाइल फ़ोन पर सबसे पहले। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नरेश और आप देख रहे हैं ड्राइविंग हब। आपका मेरे चैनल पर फिर से स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे इंजन को ठंडा रखने के लिए रेडिएटर में यूज़ होने वाले कूलेंट के बारे में। ये कूलेंट किस चीज़ से बना हुआ होता है, इसका इम्पोर्टेंस कितना है, पानी के मुकाबले इसकी प्रॉपर्टीज़ में कितना फ़र्क है और इसे कितने टाइम में टॉप अप या चेंज करना पड़ता है, ये सब के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले कूलेंट किस चीज़ से बना हुआ होता है उसके बारे में बता दूं आपको। कूलेंट जनरली ग्लाइकोल और पानी के मिक्सचर से बना हुआ होता है, जहां पर ग्लाइकोल कूलेंट का एंटी फ्रीज एलिमेंट होता है। यानी कि ग्लाइकोल की वजह से कूलेंट बर्फीली जगह पर भी यूज़ किया जाए तब भी जमता नहीं है। ऐसी जगह पर भी कूलेंट इंजन को फ्रीज होने से रोकता है। ऐसी जगह पे अगर पानी यूज़ किया जाए तो 0 डिग्री या उससे कम टेम्परेचर वाली जगह पर पानी बर्फ बन जाता है और इंजन को भी काफ़ी नुकसान हो सकता है। दोस्तों अभी ग्लाइकोल का बॉइलिंग पॉइंट भी पानी से ज़्यादा है, यानी कि इंजन का टेम्परेचर ज़्यादा होने पर पानी बॉईल हो जाता है और जल जाता है, जबकि ग्लाइकोल की वजह से कूलेंट बॉईल नहीं होता है। अभी दोस्तों हम अगर कूलेंट की जगह पर पानी का इस्तेमाल करें तो क्या होगा। दोस्तों पानी की जो टेम्परेचर रेंज है वो 0 डिग्री टू 100 डिग्री सेल्सियस है और इंजन का वर्किंग टेम्परेचर जनरली 85 डिग्री टू 95 डिग्री सेल्सियस रहता है। और अगर गाड़ी कंटिन्यूसली ज़्यादा चलती है तो ये टेम्परेचर बढ़ भी सकता है, तो इसकी वजह से पानी बॉयल होने लगता है और उड़ जाता है। अभी दोस्तों इसकी ऑपोजिट कंडीशन देखें तो बर्फीली जगह पर जहाँ पर बाहर का टेम्परेचर 0 या उससे भी कम रहता है, वहाँ पर अगर पानी यूज़ किया जाए तो वो भी बर्फ़ बन जाता है। यानी कि गाड़ी का जो इंजन कूलिंग सिस्टम है वो भी फ्रीज हो जाता है, जिसकी वजह से इंजन को भी काफ़ी नुकसान हो सकता है और वो भी फ्रीज हो सकता है। ऐसे किस्से में अगर कूलेंट की टेम्परेचर रेंज देखें तो वो -10 डिग्री सेल्सियस से लेके 120 डिग्री सेल्सियस तक काम करता है। यानी कि जल्दी बर्फ़ भी नहीं बनता है और जल्दी उबलता भी नहीं है। दोनों ही किस्से में पानी से अच्छा है। और कूलेंट का दूसरा एडवांटेज ये है कि उसमें एंटी रस्ट और एंटी कोरोसिव प्रॉपर्टी होती है। यानी कि पानी की वजह से इंजन पार्ट्स को जो जंग लग जाता है और नुकसान होता है, वैसा इसमें बिल्कुल नहीं होता है। अभी दोस्तों कूलेंट के टाइप्स की बात कर लेते हैं। कूलेंट 2 टाइप के आते हैं, जिसमें एक आता है इथिलीन ग्लाइकोल। दोस्तों इथिलीन ग्लाइकोल टाइप का कूलेंट अब तक कॉमनली यूज़ होता था और काफ़ी जगहों पर अभी भी यूज़ होता है। इसके यूज़ को कम करने या रोकने का रीज़न ये है कि ये बहुत ज़्यादा टॉक्सिक है। ये गलती से अगर किसी के मुंह में चला जाए तो उसकी डेथ भी हो सकती है। इसकी वजह से अभी दूसरे टाइप का कूलेंट ज़्यादा यूज़ होता है, जो कि प्रोपिलीन ग्लाइकोल बेस है। ये इथिलीन ग्लाइकोल से कम टॉक्सिक है, यानी कि अल्कोहल के जैसे कम मात्रा में अगर ये मुंह में चला भी जाए तो भी कोई नुकसान नहीं करता है। इसी वजह से इसका यूज़ आजकल ज़्यादा हो रहा है। अभी दोस्तों कूलेंट को मेंटेन कैसे किया जाए उसके बारे में बात कर लेते हैं। हमें इसके 2 पहलू देखने होते हैं, एक क्वालिटी और एक क्वांटिटी। क्वांटिटी यानी कि कूलेंट सही मात्रा में होना चाहिए। ये चेक करने के लिए ओवरफ्लो रिजर्वायर दिया हुआ होता है, जिसमें 2 लेवल इंडिकेटर्स होते हैं। एक लेवल इंडिकेटर ऐसा होता है जिसमें इंजन गर्म हो और दूसरा लेवल ऐसा दिया हुआ होता है जिसमें इंजन ठंडा हो। जनरली इंजन ठंडा हो तभी चेक करने का होता है, और ऐसे में अगर क्वांटिटी थोड़ी सी कम हो तो हम पानी डालकर उसे मेकअप कर सकते हैं, और अगर क्वांटिटी बहुत ज़्यादा कम हो तो फिर हमें पानी और कूलेंट दोनों का मिक्सचर डालना पड़ता है। अभी दोस्तों रेडिएटर में कूलेंट कैसे डालते हैं वो बता देता हूँ आपको। मार्केट में 2 टाइप के कूलेंट मिलते हैं, एक होता है प्रीमिक्स और दूसरा होता है कॉन्सनट्रेटेड। प्रीमिक्स में पहले से ही पानी मिक्स किया हुआ होता है, उसमें हमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं होती है, और जो कॉन्सनट्रेटेड होता है उसमें हमें पानी मिक्स करने की ज़रूरत पड़ती है। दोस्तों कूलेंट डालने के लिए सबसे पहले इंजन को 30 मिनट या उससे ज़्यादा टाइम के लिए बंद रखना पड़ता है, जिससे इंजन ठंडा हो जाए। उसके बाद रेडिएटर की कैप रिमूव करनी पड़ती है और उसमें कूलेंट के टाइप को ध्यान में रखते हुए कूलेंट या तो फिर कूलेंट और पानी का मिक्सचर डालना पड़ता है। उसे रेडिएटर के नेक तक भरने के बाद रेडिएटर की कैप वापस से टाइटली बंद कर देने की होती है। उसके बाद रिकवरी या ओवरफ्लो टैंक होता है, उसमें कोल्ड लेवल तक कूलेंट भरने का होता है। दोस्तों हमने क्वांटिटी के बारे में देख लिया। अभी दूसरा पहलू जो कि क्वालिटी है, उसे भी चेक करना जरूरी होता है। जनरली कूलेंट का कलर ग्रीन या तो पैरोट ग्रीन होता है और वो एकदम क्लियर होता है। उसका कलर अगर थोड़ा येलोइश हो जाए तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं होता है, लेकिन अगर वो ब्राउनिश हो जाए और अगर उसमें पार्टिकल्स दिखने लगे तो समझ लीजिए उसे बदलने का टाइम हो चुका है। अभी दोस्तों जनरली उसे कितने टाइम में बदलना चाहिए वो भी आपको बता देता हूँ। जनरली कूलेंट को 2 से 3 साल में या तो फिर 35,000 से 55,000 किलोमीटर के बीच में चेक करना होता है और चेंज करना होता है। इससे गाड़ी का इंजन कूलिंग सिस्टम अच्छे से काम करता है, जिसकी वजह से इंजन की हेल्थ भी अच्छी रहती है। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय। आपका दिन शुभ रहे। धन्यवाद।